العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وأشار بقوله وبه عشرون إلى ما ألحق بجمع المذكر السالم في إعرابه بالباب رفعا وبالياء جرا ونصبا. وجمع المذكر السالم هو ما سلم فيه بناء الواحد ووجدت فيه الشروط التي سبق ذكرها، فما لا واحد له من لفظه أو له واحد غير مستكمل للشروط، وليس بجمع مذكر بجمع مذكر سالم. یہ پڑھ سکتے ہیں، جمع موصوف مذکر صفت سالم صفت، بجمع مذکر سالم، بل هو ملحق به. فعشرون وبابه وهو ثلاثون إلى تسعين ملحق بجمع المذكر السالم، لأنه لا واحد له من لفظه، إذ لا يقال عشر. شرع ابن عقیل میں بیان چل رہا ہے جمع مذکر سالم کے اعراب کا، تذکرہ اعراب کا دو تین چار سبق پہلے سے چل رہا ہے اعراب بالحروف کا. اور نحو میں دو ہی باتیں ہوتی ہیں، ایک تو یہ ہے کہ آخری حرف کے اعراب کا پتہ چل جائے، زیر زبر پیش آئے گا، تنوین آئے گی نہیں آئے گی، اور دوسری یہ کہ کون سا لفظ کہاں رکھیں گے ترکیب. جاء زید عمرن، عمرن جاء، جاء زید الى عمرن، ضرب زید عمرن، وعمرن ضرب زید، ایسے کہیں گے، یا ضرب عمرن زید کہیں گے، ایک لفظ دوسرے کے بعد کہاں رکھیں گے. تو بتایا جاتا ہے پہلے فعل، پھر فاعل، پھر مفعول، پھر متعلقات، ایک بات. اور دوسری بات یہ کہ ہر لفظ کے اخیر میں جو حرف آ رہا ہے اس پہ کیا پڑھ رہا ہے، یہی دونوں بحثیں پورے فن میں ہوتی رہتی ہیں. تو ابھی دو تین سبق میں یہ بیان چل رہا ہے کہ اعراب بالحرکت تو ہوتا ہی ہے، اعراب بالحرف بھی ہوتا ہے. کیا بتا رہے؟ ہاں وہ بھی ہوتا ہے، حرف کے ذریعے اعراب دینا. اور وہ کون سا ہے؟ واو الف یا، واویلس عربی کے، اور عربی کے واویلس کو حروف علت کہتے ہیں، واو الف یا. تو اسماء ستہ مکبرہ میں واو حالت رفعی میں، الف حالت نصبی میں، اور یا حالت جری میں، یہ اعراب آتا ہے. پھر تثنیہ کا اعراب بتایا کہ الف اور یا، الف ما قبل مفتوح نون مقصور، یا ما قبل مفتوح نون مقصور. پھر جمع مذکر سالم کے اعراب کو ذکر کر رہے تھے کہ اس میں واو ما قبل مضموم اور نون مفتوح، اور یا ما قبل مقصور اور نون مفتوح. اس میں نون مفتوح جیسے سیسا جھولا ہوتا ہے، نون مفتوح اور یا ما قبل مقصور، اور تثنیہ میں یا ما قبل مفتوح نون مقصور. یہ تھوڑا اونچا ہو گیا، یہ نیچے ہو گیا، پھر یہ نیچے ہو گیا، اوپر ہو گیا. تو یہ بیان چل رہا تھا، تو اسی میں ملحق بجمع المذکر السالم کا اعراب بیان کرنے لگے تھے، جس میں وہ شبہ زین اور اس ان دونوں کے مشابہ، شبہ زین، شبہن اور شبہن، مشابہت رکھنا، ان دونوں کے مشابہ میں بیان کیا تھا کہ
इशरूना और उसके बाद वो भी ही इशरूना व बाबुहु उल्हिका व अहलूना मुल्हक बिजमई मुदक्कर सालिम को बयान किया था शेर में, उसकी तशरीह कर रहे हैं नीचे। व अशार बिकौलिही व बिही इशरूना और अपने कौल व बिही इशरूना से इशारा किया है इला मा उल्हिका उन जमों की तरफ जिन्हें मुल्हक कर दिया जाए जमा मुदक्कर सालिम से, जिन्हें मुल्हक कर दिया गया है जमा मुदक्कर सालिम से उसके एराब में, एराब में मुल्हक किया गया है। जो एराब जमा मुदक्कर सालिम का आता है वही एराब इन अल्फाज का आएगा। बिल वावि रफ़अन वाव के साथ हालत रफ़ई में, और बिल याई जर्रन व नस्बन और या के साथ हालत जर्री और हालत नसबी में। तो ऊपर बताया इशरून सलासून और अरबून खमसून सितून सबून समानून तिसून, यहाँ तक के जो ये अल्फाज हैं उन सबको जमा मुदक्कर सालिम जैसा इराब किया जाएगा। ये बनेंगे रफा मरफाल, ये फाइल बनेंगे तो इनको वानून के साथ इराब आएगा। जा इशरून रजुलन, 20 आदमी आए, तो जा का फाइल बना इशरून तो वानून के साथ इराब आया। रई तो इशरीन रजुलन, मैंने 20 आदमियों को देखा। रजुलन का आमिल तो इशरून है और इशरून का आमिल कौन है, फेल है, रायतु है उस पर अमल कर रहा है और जा है अमल कर रहा है, इस वजह से इस पर वानून का इराब आ रहा है। मररतु बि इशरीन रजुलन, रजुलन पे नसब आएगा इसलिए कि इशरून मौजूद है इसलिए नसब आएगा और बा उस पर जेर नहीं दे पाएगी, जो उसके बाजू में है उसी पे जेर दे पाएगी। अब हमारे बाजू में जो उन्हीं को पढ़ाएंगे तो इधर उधर इतुबू है उनको नहीं पढ़ाएंगे, उनको जो जहाँ है वही पढ़ाएगा, उनका मोबाइल उनको पढ़ाएगा, इसलिए ऑडियो में वो लोग पढ़ेंगे जब उनके पास टाइम होगा। जो मुत्तसिल है इशरूना से वही मजरूर होगा बाकी जरिए, बाकी इशरूना रजुलन को नसब दे रहा है। यही हाल सलासून का भी रहेगा, जा सलासून रजुलन, 30 आदमी आए। जा अरबऊन रजुलन, जा का फाइल अरबऊन रजुलन, वाउन के साथ इराब आ रहा है यानी इराब बिल हर्फ है। जा खमसून रजुलन, जा सितून रजुलन, जा सबऊन रजुलन, जा समानून रजुलन, जा तिसऊन रजुलन, वाउन के साथ وَبِهِ عِشْرُونَ إِلَى مَا أُلْحِقَ بِجَمْعِ الْمُذَكَّرِ الثَّالِثِ اور عشرون اور اس کا باب جس کو ملحق کیا گیا ہے یعنی 39 تک جمع مذکر سالم کا اعراب آئے گا بِالْوَاوِ رَفْعًا حالت رفعی میں واو کے ساتھ اور حالت نصبی وجری میں یا کے ساتھ صرف یا بولا لیکن مراد رہے گا یا ما قبل مقصود ونون مفتوح وجمع المذكر السالم اس عبارت میں جمع مذکر سالم کی تعریف کر دے رہے ہیں۔ پہلے تعریف پڑھی ہے آپ نے یا نہیں پڑھی ہے تو چونکہ کتاب لکھ رہے ہیں تو اس میں بتائیں گے، بعض بچے بھول چکے ہیں، بعض بچوں نے پڑھا ہی نہیں تو اس لیے کوئی چیز بتائی جائے تو بار بار دماغ میں جو نہیں پڑھی ہے یا بھول چکی ہے दिमाग में स्ट्राइक करती है। जमा मुदक्कर सालिम किसको कहते हैं, किसको कहते हैं, तो उस्ताद पढ़ाने वाले महसूस करते नफ्सियात की वजह से कि बाद बच्चे नहीं समझ रहे होंगे तो लाओ तारीफ करते, तो वही अकली दलील कि जमा मुदक्कर सालिम तो मैं जानता हूँ फिर क्यों कर रहे हैं। नहीं, सबका लिहाज करते हैं और कभी यूँ ही तबर्रुअन तारीफ कर दी जाती है कि देखो जमा मुदक्कर सालिम इसको कहते हैं। तो अगर कोई कहे यहाँ पर सवाल बनाए इम्तहान में या यूँ ही जमा मुदक्कर सालिम तो अरबी अव्वल दोम सोम सब में पढ़ गया है फिर क्यों तारीफ कर रहे हैं, तारीफ इसलिए कर रहे हैं कि आगे कुछ बात बतानी है
इसकी तारीफ कर दे रहे हैं ताकि तमाम तलबा को मालूम हो जाए। जमा मुज़क्कर सालिम हुआ, वो ऐसी जमा है मा सलीम फी ही, जिसमें महफूज हो, मा मौसूला है, जिसमें महफूज ना हो, मानाफिया का तर्जमा कर देंगे जाहिर सी बात मतलब बदल जाएगा, मुस्बत मनफी का हो जाएगा मतलब, तो इसलिए सब जानते हुए इबारत का तर्जमा किया जाता है और इसी से मसले मुस्तमत होते हैं। हुआ मा सलीम फी ही जमा मुज़क्कर सालिम, वो ऐसी जमा है जिसमें महफूज हो, बिनाउल वाहिदी वाहिद का वज़न, वाहिद का जो वज़न था वो उसी तरह है, पूरी तरह बरकरार है। मुस्लिमुन वानून ले आए मुस्लिमून, तो वाहिद का वज़न जो मुस्लिमुन था उस्लिमुन पूरी तरह महफूज है। वानून ले आए वजीदत फीही शुरूत, और जिसमें पाई जाए वो शर्तें, अल्लाह की सबक का जिक्र हुआ जिनका जिक्र शुरू में हुआ, ये जामिद हो 5 शर्तें और सिफत हो तो 6 शर्तें, ऐसे याद रहना चाहिए 5 और 6। तो बाद में गौर करेंगे, एक बात भूल जाए तो किताब उठा के देख लेना चाहिए, यही तरीका है। ऐसा नहीं कि कोई भूलता नहीं, भूलते सभी हैं, लेकिन याद किसको रहता है जो उसको बार बार देखता रहे, जहन में आया 5 शर्तें, रास्ते में सोचते सोचते गए भूल गए, तो तरीका क्या है घर से देख लिया जाए, ठीक है हो जाएगा। फिर ऐसे 2-4 दिन के बाद ऐसे दिमाग में आया, तो वो सही तालिब इल्म वो है कि उसको फिर देख ले, एक आध भूल गया तो नहीं भूला तो फिर एक और भूलेगा, अगले में 5 की बजाय 4 की बजाय 3 ही याद रहेगा, फिर उसके बाद अगले मरहले में 2 ही रहेगा, और जो बार बार देखता रहता है फिर उसको क्या है याद हो जाएगा। ووجدت فيه الشروط التي سبق ذكرها فما لا واحد له من لفظه, تو وہ لفظ جس کا واحد ہی نہ ہو لفظوں میں, مسلمون کا تو واحد آ گیا مسلمون, تو برابر بن جائے گا جب ہم مذکر سالم ہی کہیں گے, لیکن وہ لفظ جس کا واحد ہی نہ ہو لفظوں میں, اشرون کا واحد اشرون بنا ہے ایسا نہیں ہوتا, او له واحد یا اس کے لیے واحد تو ہو غیر مستقبل الشروط, لیکن ان شرطوں کو جو گزری ہے, الشروط اور اقلام عہد خارجی, خارج میں جو موجود ہے, عہد کے معنی موجود ہونا, خارج میں جو موجود ہے شرطیں بشروطی کہہ دیا, شرطوں کو یعنی خارج کا مطلب یہی کتاب خارج, اور عہد ذہنی جو آپ نے پڑھا تو ذہن میں موجود ہوں گے, تو بشروطی ان شرطوں کو جو موجود ہے, یعنی الف لام اشارہ کر رہا جو آپ کے ذہن میں موجود ہے, تو یہاں موجود ہے جو ترجمہ آ رہا ہے وہ الف لام کی وجہ سے جو ہے اس کی وجہ سے آ رہا ہے, بلا جس کے ترجمہ نہیں کرتے جب تک کوئی لفظ موجود نہ ہو. او له واحد غیر مستقبل للشروط, یا اس کے لیے واحد ہو لیکن نہ مکمل کرنے والا ہو شرطوں کو, فلیس بجمع مذکر سالم, تو وہ جمع مذکر سالم نہیں ہے, بل ہوا ملحق به, بلکہ وہ ملحق ہے جمع مذکر سالم سے. جمع مذکر سالم کی تعریف فٹا رہی ہے, شرطیں پائی جا رہی ہیں تب اس کا نام ہے جمع مذکر سالم, اور نہیں پائی جا رہی لیکن اس جیسا دکھ رہا ہے ظاہر سی بات ہے کیا کہیں گے اس کو ملحق, جب سے اس کا نام ملحق ہو جائے گا. فعشرون وبابه, فعشرون اور اس کا باب, اور وہ 30 سے 90 تک ہے, ملحق بجمع المذکر السالم, یہ ملحق ہیں جمع مذکر سالم سے, لأنه لا واحد له من لفظه, اس لیے کہ ان سب الفاظ کا, اس لیے کہ ان سب الفاظ کا کوئی واحد نہیں ہے اس کے لفظ سے. اذ لا يقال عشر, اس لیے اذ تعلیلیہ ہے, اس لیے کہ نہیں کہا جاتا ہے عشرن, اس اونا سے 30 سے نہیں کہا جاتا, 30 تو 3 کے معنی ہو جائے گا, وان لگایا تو ڈائریکٹ 0 بڑھ جائے گا, ایسا نہیں اس کا واحد نہیں ہے. وَكَذَلِكَ أَهْلُونَ مُلْحَقٌ بِهِ, اسی طریقے سے اہلون بھی ملحق ہیں عشرون سے, لِأَنَّ مُفْرَدَهُ هُوَ أَهْلٌ, اس لیے کہ اس کا مفرد اہل تو ہے,
ليس فيه الشروط المذكورة، उसमें शुरूत मजकूरा नहीं है। لأنه اسم جنس، इसलिए कि अहल तो اسم جنس है। वहाँ क्या कहा था आलमन لمذكرين، ये اسم جنس है। اسم جنس की तारीफ بعينه जो लिखी है मंतिक में उसको याद कर लेना चाहिए, लेकिन समझने के लिए اسم جنس का मतलब है ऐसा اسم जो ज़्यादा फैलाव रखता हो, उसके तहत बहुत सारी चीज़ें आए, उसको क्या कहेंगे اسم جنس। मिसाल के तौर पे जान वाला, जानदार। अब देखिए जान वाला में घोड़ा भी आ गया, गधा भी आ गया, सब जान वाले हैं, मच्छर भी आ गया, मक्खी भी आ गई, इंसान भी आ गया, तो اسم جنس उसको ऐसी कुल्ली जो बहुत مختلف الحقائق पर مشتمل हो। वैसे जब तारीफ करेंगे तो ये क्या है, तारीफ हो गई इल्मी तहकीकी जो किताब में लिखी है, और समझने के लिए ऐसा लफ्ज जो बहुत सारे को जामे हो, जिसके माना के अंदर फैलाव, समझ में आ गया। तो यहाँ पे इस तरह समझ लेना कि इसमें जिस का मतलब है जिसमें फैलाव हो, माना के अंदर बहुत सारी चीज़ें आ जाए। और तहकीकी तारीफ याद करने के लिए उस फन में जाके जो लिखा है उतना याद कर लें। لأنه اسم جنس، इसलिए कि ये اسم جنس है, جامد है, رجل की तरह है, علم نہیں ہے۔ وكذلك اولو، اسی طرح اولو ہے، واو لکھا رہتا ہے لیکن قاعدہ یہ ہے کہ اس واو کو پڑھا نہیں جائے گا۔ اولو الارحام، اولو الارحام نہیں۔ اب کوئی کہے کیوں نہیں پڑھا جاتا، پڑھا جائے گا، میں پڑھوں گا، تو کہیں گے کہ ڈبلو آر आई टी ई राइट को तुमको ओवर राइट पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि वो लिखा हुआ है, तो पढ़ो, पूरी दुनिया से अलग ही रहो। तो हर जबान में रहता है कि कोई ना कोई लफ्ज़ साइलेंट होता है, तो अरबी में भी है और अंग्रेज़ी में भी है। अंग्रेज़ी पढ़ने वाले जो शुरू में अंग्रेज़ी नहीं पढ़ते, आलिम होने के बाद या थोड़ा सा बड़े होने के बाद पढ़ते हैं, तो बार बार उनको इश्काल होता है, क्यों नहीं पढ़ते, लिखा क्यों है, वॉक क्यों गेल नहीं पढ़ते, पढ़ना चाहिए। और दो तीन जगह ऐसे पा जाएंगे उसके बाद पढ़ना छोड़ देंगे, ये जबान ही ठीक है। जबान सब जबान में साइलेंट रूप होते हैं, उलू यहाँ पे नहीं पढ़ा जाता है, वाव नहीं पढ़ा जाता है। और इश्काल इसलिए नहीं होता कि बचपन ही में मैं बता दिया नूरानी कायदा में वाव नहीं पढ़ा जाएगा, और उसके वहाँ तो एतराज़ करने की जगह नहीं रहती, वहाँ तो रटने की जगह रहती है, ये रटा दिया रट दिया, और उसके बाद आगे आगे अब एतराज़ नहीं होगा, क्योंकि जब शुरू में नहीं एतराज़ हुआ जिस उम्र में, तो छोटी उम्र में रटा दिया था, तो अब बाद में एतराज़ नहीं होगा। लेकिन अब जब बड़े होकर के दूसरी जबान पढ़ी तो उसमें एतराज़ होता है। जैसे बिल्कुल तो लिखा रहता है बा अलिफ लाम काफ, तो बालकुल पढ़ना चाहिए, बा है तो अलिफ है तो पढ़ना चाहिए, दस नहीं की मिलेगी क्यों छोड़ते हैं। लेकिन वही है, जबान के कवायद में से है कि कुछ हरूफ साइलेंट होते हैं, अंग्रेजी में भी, अरबी में भी, और उर्दू में भी, तमाम जगहों पर जो जबान का कायदा उसके अतबार से वहाँ खामोश हर्फ होता है। वह कदाली का उलू, इसी तरीके से उलू है कि अल्लाह ला वाहिद लहू मिन लफ्ज़िही, इसलिए किसका वाहिद नहीं है, कोई कहे है तो जू है तो कह दिया मिन लफ्ज़िही, उसी लफ्ज़ से वाहिद। ये उलू में कहो ऊ तो ऊ क्या होगा, ये उल उल क्या होगा, नहीं होगा, इसका वाहिद नहीं है उस लफ्ज़ से, लिहाजा ये सब मुलहक बिल जमा होंगे। वह आलमून जम उ आलमिन, और आलम की जमा है आलमून, आलम की माने दुनिया, वो चीज़ जो अल्लाह के पहचानने की अलामत है। आलम के लगवी माना क्या है, वो चीज़ जो अल्लाह के पहचानने की अलामत हो। तो पूरी दुनिया जो कुछ है दुनिया में सब अल्लाह के पहचानने की क्या है, अलामत है। कैसे अलामत है, अब यहाँ पे जो है लोहा रखा, यहाँ पे डॉलर रखा, $100 रखा, और यहाँ पे मोबाइल रखा, और यहाँ पे चुंबक रखा, खींचो। अब ये क्या है, $100 नहीं खींचेगा, वो अपना दोस्त ही खींचेगा, लोहे को खींचेगा, तो पहचानता है। तो क्यों पहचानता है,
अल्लाह ने अलामत बनाई, अल्लाह ने इसमें ताकत रखी है लोहे को खींचने की, और ये $100 हम तो $100 लेंगे, लोहे नहीं लेंगे। तो हम पहचानते हैं किसको, $100 को पहचानते हैं। वो चुंबक जो है किसको पहचान रहा है, मकनातीस मैग्नेट लोहे को पहचान रहा है। तो अल्लाह ने रखी ये अलामत है अल्लाह के पहचानने की। दुनिया की ऐसे बेशुमार चीज़ें हैं, अब इस वजह से ऐसा नहीं कर रहे हैं तो कुछ नहीं हो रहा, इसमें किया तो अभी भाग जाएगा। अब ये क्या है, ये शीशा हसास है, इसमें एहसास है, ये अल्लाह के बनाया हुआ है, वहाँ से ला करके रगड़ वगड़ करके मोबाइल में लगाया तो ये क्या है, टच करके पहचान लेता है। कोई बिला वजह टच कर रहा है तो वो नहीं जान रहा है कि बिला वजह टच कर रहे थे, वो समझ रहा है आपको कुछ खबर दे रहे हैं, किसी ने कहीं उंगली उंगली दबा दिया तो मैसेज चला जाता है। तो ये सब क्या है, सब चीज़ आलमुल आलम है, आलमुल जमा उसकी आलमुन हुआ, आलमुल करजुल और आलमुल रजुल की तरह है, इस्म जिन्सिन इसमें जिन्स है जारिद है। ये सब वही शेर की तस्वीर कर रहे हैं, वक्त पूरा हो गया तो बता रहे हैं कि सब मुलहक बिल जमा। सबक का खुलासा ये है कि मुलहक बिल जमिल मुदक्कर सालिम का इरादा बयान किया है। वला तअजल बिल कुरान मिन क़ब्ल अन युक़्ज़ा इलैका वहयुहु वक़ुर रब्बि ज़िदनी इल्मा।